बारिश की सीलन आपके दुर्भाग्य का कारक हो सकती है। कैसे? क्योंकि सीलन जब घर में लगेगी इसका मतलब कहीं ना कहीं आपकी दीवारों में कमजोरी है या कहीं ना कहीं आपके यहाँ पानी जो है वो रुक रहा है, जो कि एक अच्छा कारक नहीं है। इसको हेल्थ और हाइजीन से भी आप जोड़कर देखें, साइंटिफिक रीजन से भी ठीक नहीं है, लेकिन ये जब धीरे धीरे सीलन बढ़ती है तो ये आपकी घर की जो संपत्ति है उसको भी कम कर देती है, इसीलिए इसे दुर्भाग्य माना जाता है।